अविश्वसनीय फैक्ट्स जो आपको प्रकृति दिखाएंगे। एक, विश्व की सबसे गहरी मीठे पानी की झील बैकाल झील है जो साइबेरिया में स्थित है। ये 5315 फीट 1620 मीटर की गहराई तक गिरता है। वाह। दो, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थान प्रशांत महासागर में मारियाना ट्रेंच है। ये 36,201 फीट 11,034 मीटर गहरा है। वो लगभग 7 मील है। 3, झींगा मछली जैविक रूप से अमर नहीं है, लेकिन वे एक एंजाइम का उत्पादन करते हैं जो उनकी कोशिकाओं की मरम्मत करता है और उनके डीएनए को अनिश्चित काल तक दोहराने में मदद करता है। 4, चीन की महान दीवार के साथ पूरे रास्ते चलने में आपको लगभग 18 महीने लगेंगे। ये 5000 मील से अधिक लंबा है। 5, दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी है जिसकी लंबाई 6853 किलोमीटर है। इसके जल संसाधनों को 11 विभिन्न देशों द्वारा भी साझा किया जाता है।